તો મિત્રો આ તો વાત હતી આજની જે કરંટ સમસ્યાઓ છે એમાંની જેમાં એજ્યુકેશન જે છે આજનો ટોપિક હતો પણ એવા જ સરસ મજાના વક્તા જે છે આપણી સમક્ષ પણ બેઠા છે શું વાત કરું એમની એમનું જે પ્રેઝન્ટ માઇન્ડ છે ને એ બહુ જોરદાર છે એમની વાત કરું તો એમની સરસ મજાની છે દાઢી એમની સરસ મજાની છે દાઢી પણ એને સાંભળવા માટે જે લોકો આવે છે એમની પાસે હોય છે મોટી મોટી ગાડી નમસ્કાર મિત્રો બધા ટેસ્ટ મુજબ બોલને કે લી जैसे योगेश भाई भाईया को एक बार क्लैपिंग हो जाए और आपके लिए भी एक क्लैपिंग हो जाए अभी मैं बात करना चाहता हूं कि पुरानी बात है एक राजा ने राज अपने राज्य में एक रास्ता था मेन रास्ता उधर सैनिकों को ऐसा बोला कि भाई चलो एक काम करते बड़ा सा पत्थर रख के रास्ते के बीच में ही रख दिया राजा ने और सैनिकों को ऐसा बोला कि आप देखो चोरी चुप कैसे कौन ये पत्थर हटाता है तब सैनिकों चोरी चुपके देख रहे थे तो राजा के सैनिक देख रहे थे कोई आते हैं जाते हैं कोई रास्ते में से पत्थर नहीं उठाता फिर राजा के कोई परिवार में से भी आ रहे जा रहे कोई राज्य में से आ रहे राजा के नजदीक लोग तो खामों का ऐसा बोलते जा रहे थे राजा भी ऐसा आदमी ऐसा बड़ा आदमी के पत्थर नहीं उठा रहा है रास्ते से रस, रास्ता साफ नहीं करवा रहा है ऐसा किसी ने ध्यान नहीं दिया फिर एक बार ऐसा हुआ एक सब्जी वाला उधर से निकला अपनी झोली में सब्जी रख के जा रहा था तो उसने और रास्ते से पत्थर देखा उसको तो उसको लगा यार ये तो बड़ी मुसीबत है तो उसने क्या किया उसका पोटला जो सब्जी का पोटला था वो साइड में रख के उस, उसके पास एक लकड़ी थी छोटी थी उससे वो पत्थर में इतनी ताकत लगाई पत्थर उछल के साइड में रख दिया फिर वो पोटला लेने गया ना तो उसकी नजर वो पत्थर के नीचे साइड पे पड़ी थी एक ठेली वो उसने हाथ में ले ली और देखा तो उसमें सोने के सिक्के थे और एक चिट्ठी थी तब वो चिट्ठी उसने पढ़ी ना तो उसमें लिखा था कि जिसने पत्थर हटाया है ये सोने के सिक्के उसके बस ऐसे ही वो सोने के सिक्के लेके चला गया फिर बात का मतलब मायना ये रखता है कि परेशानियां तो आती है कोई क्या करता है परेशानी आती है जीवन में तो रास्ता बदल लेते हैं कोई उधर से पीछे चला जाता है तो कुछ लोग ऐसे रास्ते का सामना करता है परेशानियों का सामना करता है रास्ते में जो भी आए तो सफलता मिलती है जो सब्जी वाला को वो सोने के सिक्के ले गया तो उसको सफलता ही मिली ना किसी ने उसके पास कहां से आए सोने के सिक्के कितनी भी मेहनत करेगा तो आएगा नहीं इसीलिए तो को लोग कहते जीवन में बुरा वक्त तो आता ही है कोई निखर जाता है कोई बिखर जाता है जिंदगी तो एक परेशानियों का रास्ता है मंजिल उस अपनी संभाल के रखना सफलता जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी थैंक यू